हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो कॉपी सोनी होम थिएटर रहता है यहाँ पर हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें 20-30 और 20-50 वाले बोर्ड रहता है। तो यहाँ पर वैसे तो दोस्तों 20-50 तो आपको पता ही होगा, जो ओरिजिनल थोड़े इससे ज़्यादा आते हैं वो थोड़ा 20-50 में आते हैं। और ये दोस्तों जो लोकल रहता है ज़्यादातर 20-30 ही मिलेगी इसमें आईसी आपको देखने को। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये कॉपी सोनी जो रहते हैं होम थिएटर, यानी कि जो 100 के या 200 के मिल जाते हैं वो वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, तो ये वाला जो इसमें जो रिपेयर होने के लिए आया है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। जो यहाँ पर इसकी प्लेट है, इसमें दोस्तों जैसे इसे क्या गाने चलाते हैं यानी कि इसे ऑन करते हैं तो इसमें थोड़ी दोस्तों हमिंग आती है, यानी कि नॉइस आती है। तो हमिंग तो नहीं, नॉइस आती है। तो उसमें दोस्तों क्या करना चाहिए आपको उस प्रॉब्लम में, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर चाहे आपका बड़ा भी होम थिएटर हो, 20-50 वाला भी हो, तो अगर दोस्तों ये वाली प्रॉब्लम आती है, क्योंकि देखने को मिलती है ये वाली प्रॉब्लम, तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे रिपेयर किया जाता है। तो दोस्तों मैंने इसे बोर्ड में लगा दिया प्लग को, और दोस्तों अभी इसका मोड बदल के अभी मैं आपको एक बार चेक कराता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, आपको भी पता लगनी चाहिए कि इसमें जो प्रॉब्लम आई है वो क्या है। ठीक है, तो अगर दोस्तों यहाँ पर हम इसे चला रहे हैं तो अभी मैं आपको एक बार दिखाऊंगा इसे पीछे की साइड से खोल के, और इसमें वो भी दिखाऊंगा कि इसमें क्या दिक्कत है, जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अभी। ठीक है, तो कस्टमर लेकर आया था कि वो कह रहा था दोस्तों इसमें नॉइस आ रही है। तो वो नॉइस देखते हैं कि कहाँ पर है। अभी हम दोस्तों ये जो आईसी रहती है, सबसे पहले इन्हें चेक करना है कि कौन सी आउटपुट में कौन सी में नॉइस है। ठीक है, क्योंकि दो रहती है, दोनों आईसी अलग अलग काम करती है। यानी कि वैसे तो 3 रहती है दोस्तों, 3 अगर बेस वाली है तो वो बेस वाला काम करेगी, अगर 2 आईसी है तो दोनों आउटपुट स्पीकर के लिए लगाई गई है। ठीक है, तो अब मैं दोस्तों एक बार आपको चला के दिखाना चाहता हूँ इसमें नॉइस का, जो आपको पता चल जाएगा कि कैसी नॉइस है। तो यहाँ पर मैं वायर लगाता हूँ अभी आपके सामने। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, मैंने इसे लगाने की कोशिश कर रहा हूँ अभी। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हो दूसरे वाले में नहीं है बिल्कुल भी, और जो पहले वाले में मैं लगा रहा हूँ, यानी कि जो यहाँ से अभी मैं दूसरे वाले में लगाऊंगा, अभी आप देख लीजिए वहाँ पर भी। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर नॉइस आ रही है, यानी कि दोस्तों आपने देख लिया होगा कि यहाँ पर नॉइस है। तो दोस्तों ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, जो ये आईसी रहती है, सबसे पहले दोस्तों इसमें देखना है हमें ओम्स, यानी कि कितने ओम्स आ रहे हैं। अगर दोस्तों हमारे 300 से नीचे आते हैं तो हाफ शॉर्ट हो जाती है, और वो उसके वजह से ये प्रॉब्लम बन जाती है, देखने को मिल भी जाते हैं। क्योंकि अगर ये थोड़ी सी ये नॉइस आ रही है तो दोस्तों वो आपकी आईसी की वजह से आ रही है, क्योंकि दोस्तों ये आईसी जो रहती है ये लोकल ही रहती है एकदम। तो इन आईसी को आपको चेंज करना है, और फिर आपको देखना है कि आ रही है या नहीं आ रही है। तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो इसे निकाल लेता हूँ और अभी आपको दिखाने के इसे दिखाऊंगा वैसे कि कौन से नंबर की इसमें आईसी लगी रहती है। वैसे ज़्यादातर इसमें दोस्तों या तो 20-30 मिलती है या 20-50। वैसे दोस्तों ये जो कॉपी सोनी रहते हैं इसमें 20-30 ही मिलती है। ठीक है, तो अब मैं दोस्तों इसे चेंज करता हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ एक इसे निकाल के भी। ठीक है, अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने मैं निकाल रहा हूँ आईसी को, और यहाँ पर दोस्तों आईसी को अच्छी तरीके से निकालनी है, जिससे कि दोस्तों हमारे प्रिंट ना फटे। क्योंकि दोस्तों इसके जो प्रिंट रहते हैं वो सिंगल लेयर में रहते हैं, क्योंकि कोई कोई पीसीबी ऐसी आती है होम थिएटर की जो डबल में आती है। ठीक है, जैसे कि जैब्रोनिक हुआ, उसमें हल्के से प्रिंट दोस्तों थोड़ा मोटा आता है। और जो ये कॉपी सोनी रहते हैं दोस्तों, ये बिल्कुल चाइना, यानी कि बिल्कुल बारीक वाले प्रिंट रहते हैं। तो दोस्तों आपको देखने को मिल गया होगा यहाँ पर 20-30 आईसी है ये। ठीक है, यानी कि 5 पिन वाली। तो दोस्तों अब मैं एक बार आपको चेक करा देता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ चेक करना कैसा है कि यहाँ पर कंटिन्यूटी पर लगाना है, यानी कि बजर मोड पे मल्टीमीटर को, और यहाँ पर पिन नंबर 4 से पिन नंबर 3 पे और 5 पे देखना है कि यहाँ पर कितने कितने ओम्स आ रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने यहाँ पर आ रहे हैं 1331-71, और यहाँ पर आ रहे हैं 574। तो दोस्तों वैसे तो ठीक है, पर हम एक बार इसे चेंज करते हैं और फिर भी हम देखते हैं कि हमारा दोस्तों ये ठीक होता है या नहीं। क्योंकि दोस्तों हमने जो चेंज किया था, यानी कि हम इसमें चेंज आईसी कर रहे हैं, एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं कि कितने ओम्स आ रहे हैं हमारी नई वाली आईसी में, और उस हिसाब से हमें पता चल जाएगा कि हमारी आईसी ख़राब है या जो हमारी आईसी है वो ठीक है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए, अभी मैं लगाता हूँ इसे पिन को, और यहाँ पर आप देख लीजिए 597, यानी कि ये भी वही दिखा रहा है। और पिन नंबर 3 पे मैं आपको दिखा रहा हूँ जैसे कि, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों 1655, यानी कि दोस्तों हमारे यहाँ पर जो ओम्स हैं वो ठीक है। तो अब दोस्तों एक बार, वैसे तो नई आईसी है ये,
और पहले वाली जो मैंने निकाली थी उस पर भी ओम्स ठीक आ रहे थे। तो दोस्तों यहाँ पर दिक्कत हो जाती है कभी कभी, तो यहाँ पर हमें आईसी को चेंज करना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों 5 पिन की जो आईसी है, यानी कि 5 जो इसमें टर्मिनल रहती है वो 5 की है। और मैंने बता भी रखा है दोस्तों कौन सी पिन किस चीज़ के लिए है इसकी। तो अब मैं दोस्तों इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर कस लेता हूँ और फिर आपको एक बार फाइनली इसे चला के भी दिखाऊंगा कि यहाँ पर चलता है या नहीं चलता है ये। क्योंकि दोस्तों हमारी आईसी तो हमारी ठीक थी, पर फिर भी हमने दोस्तों आईसी चेंज करके देखा। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर देखना चाहते हैं कि ये चलेगा या नहीं चलेगा। आपके सामने कर रहा हूँ मैं अभी। ठीक है, तो इसे कस लेते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से। और कसने के बाद दोस्तों आपको करना है इसमें जो ये रहता है हमारा, कसने के बाद इसे जो बिल्कुल इसमें सोल्डरिंग करनी है बिल्कुल अच्छी तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर कस लेते हैं और फिर आपको एक बार दिखाते हैं। तो दोस्तों वैसे आपने पहले प्रॉब्लम इसमें देख ली होगी, और फिर अब आपको दिखाऊंगा इसे करने के बाद कि हुआ है या नहीं हुआ है, और इसमें सॉन्ग भी प्ले करके दिखाऊंगा आपको। तो यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर टाइट करनी है आईसी को, जिससे कि दोबारा से ना फूके। और यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए, बिल्कुल आपके सामने लाइव कर रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको, ठीक है, यहाँ पर हमारे दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरीके से कस चुकी है। तो अब यहाँ पर हम दोस्तों इसे चला के देखते हैं कि हमारे यहाँ पर नहीं चलता है या नहीं चलता है, जो कि मैंने आपको बताया था। तो अब मैं दोस्तों इसे पहले यहाँ पर इसे चला लेता हूँ और इसमें सोल्डिंग करता हूँ जो आईसी के हमने यहाँ पर पिन छोड़ी थी, यानी कि इसके टर्मिनल आईसी के। ठीक है, 5 पिन पर बिल्कुल अच्छी तरीके से करनी है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर तो बिल्कुल अच्छी तरीके से हमारी सोल्डिंग हो चुकी है। तो अब दोस्तों हमें करना है इसमें जो इसे सपा, और सपा करने के बाद दोस्तों इसे चला के देखना है। और सपा दोस्तों इस वजह से करते हैं क्योंकि इसमें छोटे छोटे बोले जो रहती हैं वो बन जाती है। तो दोस्तों वे यहाँ पर हमारी नहीं बननी चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों इसे सपा इस वजह से किया जाता है हल्का सा, क्योंकि दोस्तों कभी कभी ऐसा हो जाता है जो पिन नंबर 4 रहती है और इसकी पिन नंबर 3 जो रहती है, यानी कि उसमें वोल्टेज जो आती है वो आपस में टच हो जाती है, यानी कि जो शोल्डर की जो बॉल रहती है, यानी कि हल्की हल्की सी जैसे हम सोल्डिंग कर रहे हैं उसकी बॉल बन जाती है, उस वजह से होता है दोस्तों। तो हम दोस्तों यहाँ पर अभी आपके सामने से लगा लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों हमारा पीएफ लग चुका है। तो अब हम इसे चला के आपको दिखाते हैं कि इसमें ये वाली प्रॉब्लम ठीक हुई है या नहीं हुई है। ठीक है, तो अभी मैं आपके सामने चलाता हूँ इसे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर अभी हमारी आवाज़ बिल्कुल ठीक है। अब हमें दोस्तों आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं यहाँ पर। ठीक है, दोबारा से। ठीक है दोस्तों, आप देख लीजिए बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर चल चुका है। और दूसरे आईसी में मैं आपको चेक करा रहा हूँ तो यहाँ पर बिल्कुल ठीक हो चुका है, यानी कि दोस्तों यही प्रॉब्लम थी कि यानी कि आईसी की प्रॉब्लम थी। तो हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से ठीक कर दिया। अब हम एक बार और चेक करा देते हैं आपको। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर ठीक हो चुका है, आपने देख लिया होगा। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।